तो अस्सलाम वालेकुम, ये देखें आप, ये टिटरी के बच्चे हैं और आपने देखा होगा अक्सर आसमानों में उड़ते हैं टी टी करके उनकी आवाज़ होती है। ये उनके बेबीज़ हैं। हमें रास्ते में पड़े हुए वो मिले थे तो हम इन्हें घर ले आए थे, मगर हमने इनके पास कीड़े वगैरह रखे, इन्होंने खाए नहीं क्योंकि ज़ाहिर सी बात है जगह चेंज हुई थी। मगर आप देखेंगे कितने हसीन लग रहे हैं देखने में। अल्लाह की कुदरत आप देखें सिर्फ, कितने खूबसूरत हैं। इनके सर, इनके लंबे लंबे पैर थे और ये चलते हुए इतने खूबसूरत लग रहे थे, बहुत तेज़ भागते थे। सब्सक्राइब।